अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। साइम स्टार टेक्ट्रॉनिक्स में आपको खुशामदीद। दोस्तों, आज की वीडियो में हम एलईडी को ठीक करने की कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स, इस एलईडी का मसला ये है कि इसको पावर तो मिल रही है लेकिन डिस्प्ले नहीं आ रहा। तो दोस्तों, डिस्प्ले क्यों नहीं आ रहा, इसकी कई वजूहत हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर, अगर इसका वीजीए बोर्ड ख़राब है फिर भी डिस्प्ले नहीं आएगा। इसके अलावा एलईडी स्क्रीन में एलईडी स्ट्रिप्स लगी होती हैं, अगर वो ख़राब हैं तब भी डिस्प्ले नहीं आएगा। इन एलईडी स्ट्रिप्स के लिए एक अलग से कार्ड यूज़ होता है जिसे एलईडी ड्राइवर बोलते हैं। अगर वो ख़राब है तब भी डिस्प्ले नहीं आएगा। चलिए देखते हैं इन तमाम मसाइल में से इस एलईडी में क्या मसला है जिसकी वजह से डिस्प्ले नहीं आ रहा। दोस्तों, आपके सामने इस एलईडी को हम ऑन कर रहे हैं। इसकी ब्लू लाइट तो ऑन हो गई है लेकिन स्क्रीन ब्लैंक है। स्क्रीन पे डिस्प्ले बिल्कुल नहीं आ रहा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इसके एलईडी ड्राइवर बोर्ड को चेंज करेंगे, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि वीजीए बोर्ड अपना काम ठीक कर रहा होता है लेकिन एलईडी ड्राइवर ख़राब होने की वजह से स्क्रीन की एलईडी स्ट्रिप्स जो हैं वो ऑन नहीं होती, जिसकी वजह से हमें स्क्रीन ब्लैंक नज़र आती है। तो दोस्तों, चलिए इसका एलईडी ड्राइवर चेंज करते हैं। एलईडी ड्राइवर चेंज करने के बाद इसको दोबारा ऑन करके देखेंगे। फ्रेंड्स, एलईडी ड्राइवर बोर्ड चेंज हो गया है। अब इसको ऑन करके देखते हैं। दोस्तों, मुबारक हो, एलईडी ड्राइवर चेंज करने की वजह से डिस्प्ले वापस आ गया है और इस तरह तो हमारी एलईडी ठीक हो चुकी है। अगली वीडियो तक के लिए